जयश्रीज़ोन स्टाइल। अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज डू सब्सक्राइब माय चैनल, प्रेस द बेल आइकॉन फॉर रेगुलर अपडेट्स। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैंने बहुत ही लवली बोटनिक ब्लाउज का कलेक्शन तैयार किया है। आई होप आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। फ्रेंड्स, आप कुछ ऐसे बोटनिक ब्लाउजेस बहुत सारी साड़ीज पे मिस मैच करके पहन सकते हो। बहुत ही लवली एंड प्रीटी लुक आता है। फ्रेंड्स, आप कुछ ऐसे बटन्स लगवा के ट्राई कर सकते हो या फिर डोरी पैटर्न्स लगवा के आप ट्राई कर सकते हो। आप कुछ नेट फैब्रिक्स का यूज करके कुछ ऐसे में अपने ब्लाउजेस खूबसूरत तरीके से स्टिच करवा सकते हो। फ्रेंड्स, वेडिंग्स के लिए या फिर फंक्शंस के लिए आप कुछ ऐसे में ट्राई कर सकते हो या फिर नेट फैब्रिक का यूज करके कुछ ऐसे में ट्राई कर सकते हो। फ्रेंड्स, कॉन्ट्रास्ट में आप कुछ ऐसे ब्लाउजेस ट्राई कर सकते हो या फिर फ्रेंड्स की होल कट वर्क देके आप ऐसे में ट्राई कर सकते हो। फ्रेंड्स, अगर आपको ऐसे ही फैशन वाली वीडियोस देखना पसंद है तो आप मेरे चैनल पे जरूर विजिट कीजिएगा। आपको बहुत ही ब्यूटीफुल एंड इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने मिल जाएगी। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए और बन जाइए हमारे फैमिली का एक पार्ट। फ्रेंड्स, आप कुछ ऐसे ब्यूटीफुल तरीके से अपने ब्लाउजेस स्टिच करवा सकते हो।